तो फ्रेंड्स ये है क्या क्या बोलते हैं इसको, हमारे यहाँ मतलब ये पानी वाला एक बर्ड है, मछलियाँ खाता है, नॉर्मली दिख ही जाता है। ये अभी मतलब इंजर्ड है, तो देखेंगे इस वक्त इसे क्या हुआ है और वापस से छोड़ देंगे। हमारे से कोई मदद हुई तो ज़रूर से करेंगे। लगता है इसके पैरों में कुछ प्रॉब्लम है, ये उड़ भी नहीं पा रहा बेचारा। क्या कर सकते हैं, तो हम ज़्यादा से ज़्यादा अगर कुछ मछली मिली तो इसे ज़रूर डालेंगे और इसे अपने हाल पे ही छोड़ देंगे। थैंक यू।